आज तो कुछ काम भी नहीं, बैठे बैठे मुफ्त की हवा ही खा लेते हैं। ये चंपा ने कहाँ से सीखा? चलो मैं भी तो करके देखूं। ट्राई तो करता हूँ, कभी हो जाए तो। अरे नहीं हो रहा, बड़ा मुश्किल है यार। इसकी तो ने, ये ले। सॉरी चंपा, आज तो फंस गया रे। यह ले रामू, अब मैं इसका बदला तुझसे ऐसे लूंगी। चंपा मुझे माफ कर दे, मैंने तो तेरे ऊपर थोड़ा सा पानी गिराया था। नहीं मानेगी, रुक। आप लोग ऐसे क्या देख रहे हो? एक सब्सक्राइब ही कर दो यार। हाँ, यह लोग बहुत अच्छे हैं, कर देंगे रामू।